हाय गाइज़, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एंड कैसे हैं आप सब लोग। तो गाइज़ आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूं जिसमें मैं दिखाऊंगा कि जो बर्ड होते हैं वो अपना घोंसला कैसे तैयार करते हैं और कितने दिन में तैयार करते हैं। तो ऐसे ही कुछ हमारे घर में हुआ था। जो हमारी घर की गैलरी है उसमें जो एक बिजली की तार है उस पर एक बर्ड ने अपना घोंसला बनाना शुरू किया था। तो मैंने उस टाइम से उसकी वीडियो शुरू कर दी थी। लगातार मैं 3 दिन इस वीडियो को बनाता रहा था। तो आज मैं आपको वही वीडियो दिखाने जा रहा हूँ कि वो अपना घर कैसे बनाते हैं। तो चलो देखते रहिए इस वीडियो को एंड तक। लेट्स गो। गाइस आप देख सकते हैं फाइनली उस चिड़िया ने एक घोंसला बना दिया है। देखो कितना अच्छा वो घोंसला बनाया है उसने। हर साल यहाँ पे बनाती है वो आके। जब वो उड़ जाते हैं यहाँ से तो इसको हम निकाल के फेंक देते हैं, फिर हर साल वो नया बनाती है। कैसी लगी मेरी वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर करना और मुझे बताना कि मेरी वीडियो कैसी बनी है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय गाइज़।